Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I hope you all are doing well. Today we will start our new topic. Open your books. Open page number 12. It's an oral communication exercise. Talk about the pictures by using given words. वो कह रहा है कि इन पिक्चर्स को देख के आप जो हैं इन वर्ड्स के बारे में बताएं। फर्स्ट वर्ड है ग्रोसर। ग्रोसर का मतलब होता है शॉपकीपर। ग्रोसर का मीनिंग क्या बताया था? शॉपकीपर। ये ग्रोसर है यानी शॉपकीपर है, तो आप लिखेंगे द बॉय इज़ अ ग्रोसर या ही इज़ अ ग्रोसर। ठीक है। बेयर हेडेड, द मैन इज़ बेयर हेडेड। एंग्री, द पैरट इज़ एंग्री। टॉकिंग, द चाइल्ड इज़ टॉकिंग या अली इज़ टॉकिंग। लाफिंग, द बॉय इज़ या अकबर इज़ लाफिंग। यहाँ आप मेंशन करें ही, HEIS इज़ a grocer. GROCER, grocer. THE, the MAN, man is, IS is bareheaded. BARE, bareheaded. HEADED, the man is bareheaded. ग्रोसर का आपने लिखा ही इज़ अ ग्रोसर। मैन बेयर हेडेड वर्ड है, आपने इसका लिखा द मैन इज़ बेयर हेडेड। नेक्स्ट वर्ड है एंग्री, आप लिखेंगे द पैरट इज़ एंग्री। द पैरट IS इज़ एंग्री। ANGRY, एंग्री। नेक्स्ट वर्ड है टॉकिंग। अली, ALI, अली, IS इज़, अली इज़ टॉकिंग। TALKING, अली इज़ टॉकिंग। नेक्स्ट वर्ड है लाफिंग। यहाँ आप मेंशन करें अकबर, AKBAR, अकबर IS इज़ लाफिंग। LAUGHING, laughing. Grocer, he is a grocer. Bareheaded, the man is bareheaded. Angry, the parrot is angry. Talking, Ali is talking. Laughing, Akbar is laughing. पेज 12 की कम्युनिकेशन ऑरल एक्सरसाइज कंप्लीट हो गई। ऑरल कम्युनिकेशन एक्सरसाइज जो है वो कंप्लीट हो गई है। मूव ऑन टू पेज नंबर 13। एक्सरसाइज डी जो है वो आपके पास है लैंग्वेज वर्क। जैसा कि हमने लेसन नंबर 1 में लैंग्वेज वर्क में नाउन के बारे में पढ़ा था, यहाँ लेसन नंबर 2 पेज नंबर 13 पे हम लैंग्वेज वर्क में प्रोनाउन के बारे में पढ़ेंगे। प्रोनाउन इज़ अ वर्ड दैट रिप्लेसेस द नाउन। प्रोनाउन ऐसा लफ्ज़ है जो नाउन को रिप्लेस करता है, यानी नाउन की जगह हम उसको यूज़ कर सकते हैं। एग्जाम्पल, अली हैज़ एन अम्ब्रेला एंड ही इज़ गोइंग। अली के पास एक अम्ब्रेला है और वो जा रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे अली जो है वो नाउन था। यहाँ पे नाउन को किसने रिप्लेस किया? ही, यानी कि प्रोनाउन ने। ठीक है, यहाँ पे आपका प्रोनाउन ही है। अली को
किसने रिप्लेस किया? ही ने। नाउन को प्रोनाउन ने रिप्लेस कर दिया। यहाँ नीचे उन्होंने बताया हुआ है अली इज़ अ नाउन एंड ही इज़ अ प्रोनाउन दैट इज़ यूज्ड इन द प्लेस ऑफ नाउन अली, यानी कि अली नाउन है, ही प्रोनाउन है जो कि नाउन अली की जगह इस्तेमाल हुआ है प्रोनाउन के तौर पे। ठीक है।